अस्सलाम वालेकुम। आज के हमारे पास प्रोडक्ट है हायर का डिजिटल रेफ्रिजरेटर ट्विन इन्वर्टर। ट्विन इन्वर्टर क्या है? इसमें आप देखेंगे कि हमारे फ्रीज़र के अंदर भी एक टर्बो फैन लगा हुआ है और एएसपी सिस्टम है, और रेफ्रिजरेशन में भी ये एएसपी फैन दिया हुआ है। तो ये ट्विन इन्वर्टर इसलिए कहा जाता है कि इनकी दोनों फैन मोटरें और कंप्रेसर भी डीसी इन्वर्टर पे हैं, और ये इसीलिए ट्विन इन्वर्टर है। और खूबसूरत है, कलरफुल लाइट देता है और एक्सीलेंट परफॉर्मेंस है इसकी, और लार्ज बड़ी कैपेसिटी में है। हायर इंस्पायर्ड लिविंग।